أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن وله الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على النبي الأمي القرشي الهاشمي المكي المدني الأبتحي التهامي العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين درود پڑھ دیجئے محمد والا میں اپنے مائک والے بھائی سے سب سے پہلے درخواست کروں گا کہ آواز کا بیس اور ایکو کم کر دیجئے گا تاکہ بہتر انداز میں ہماری آواز سب تک پہنچ سکے ایک اور باواز بلند درود پڑھ دیجئے محمد والے محمد پر عزیزان گرامی قدر ہمارا عنوان سخن ہے علی بشر کیف بشر علی ابن ابی طالب بشر تو ہیں مگر کیسے بشر اور اس عنوان پر ہم مسلسل آپ کی خدمت میں علی مرتضیٰ کے کارناموں اور ان کی شجاعت کو پیش کر رہے ہیں کل کی گفتگو میں جنگی خندق کے حوالے سے کچھ عرائض بیان کی تھی اور بہت ساری چیزیں یقیناً رہ جاتی ہیں لیکن آنے والے کا شوق یہ ہوتا ہے کہ آج کسی نئی جنگ پر گفتگو ہو اس لیے ہم کسی نئی جنگ کو آج ہم بیان کریں گے اور آج انشاءاللہ سن 7 ہجری کو ہونے والی جنگ جنگ خیبر کے اوپر گفتگو ہوگی خیبر پر گفتگو کرنے سے پہلے یہ انسان ذہن میں رکھے کہ علی ابن ابی طالب کا جب ہم ذکر کر رہے ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ ہم صرف یہاں سے پیغام لے کر جائیں گے تو ثواب ملے گا کوئی پیغام نہیں ہوگا تو کوئی ثواب بھی نہیں ہوگا نہیں نام میں علی میں برکت یہ ہے ذکر علی میں برکت یہ ہے کہ جہاں یہ ذکر ہوتا ہے وہی عبادت ہوتا ہے بس اوقات لوگوں کے ذہن میں تصور آ گیا ہے کہ اگر یہاں سے کچھ ہمیں پیغام ملے گا تو فائدہ ہوگا ورنہ کوئی فائدہ نہیں یہ کس نے کہا نبی اکرم نے تو اشارہ فرمایا ہے ذکر علی عبادہ علی کا ذکر ہی عبادت ہے اور نبی نے یہ بھی اشارہ فرمایا اگر کوئی ایسا موقع آ جاتا ہے جہاں تم ذکر علی نہ کر سکو تو حب علی عبادہ علی کی محبت دل میں رکھنا بھی عبادت ہے بلکہ ایک عجیبی روایت ہمیں نظر آئی کہ نبی اکرم نے شاہ فرمایا اگر کوئی شخص فضائل علی کو پڑھتا ہے کتاب میں تو پروردگار اس کی آنکھوں کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور اگر کوئی فضائل علی کو اپنے ہاتھوں سے لکھتا ہے تو پروردگار ہاتھوں کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور اگر کوئی فضائل علی کو بیان کرتا ہے تو خدا زبان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے اور اگر کوئی فضائل علی کو غور سے سنتا ہے تو خدا کانوں کے گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے تو فضائل علی سنتے جائیں بیان کرتے جائیں پھیلاتے جائیں اور اپنے گناہوں کو معاف کرواتے جائیں اور گناہوں کے معاف کرنے کا یقین مطلب یہ ہے کہ جہاں علی ہوں گے وہاں گناہ نہیں ہو سکتا کیونکہ علی نام ہی ثواب کا ہے علی نام ہی عبادت کا ہے تو عبادت معصیت کے ساتھ میل نہیں کھاتی جہاں عبادت ہوگی وہاں معصیت نہیں ہو سکتی تو ذکر علی کے اندر بڑے تاثیر ہے اور ایک جملہ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا
इतना खूबसूरत जुमला है, किताब काफ़ी के अंदर मौजूद है। फरमाते हैं कि इन शैतान इज़ा समिअ मुनादी युनादी या मुहम्मद या अली यजूब कमा यजूबुर रसास। फरमाते हैं कि जब शैतान किसी मजलिस में, किसी महफिल में, किसी मकाम पर किसी की जबान से या मुहम्मद या अली सुनता है तो ऐसे शैतान जल के पिघल जाता है जैसे सरिया पिघल जाता है। इस जुमले ने हमें बता दिया कि नाम नबी पर, नाम अली पर लोग जलते भी हैं, और नाम अली और नाम नबी पर कोई नहीं जलता सिवाय उसके कि जो शैतान होता है। और ये भी जी हमारे दरमियान अजीब सी बहस शुरू हो गई है कि या मोहम्मद या अली कहना ये दुरुस्त नहीं है, या अल्लाह कहना चाहिए, या अल्लाह मदद ये ठीक है, और अगर आप पंजतन के वास्ते से कोई दुआ करना चाहें तो यूं कहें या अल्लाह तू पंजतन पाक के वास्ते से मेरी दुआ कबूल फरमा, वरना डायरेक्ट या मोहम्मद नहीं कह सकते, या अली नहीं कह सकते, या जहरा नहीं कह सकते, या हसन नहीं कह सकते, या हुसैन नहीं कह सकते। तो इमाम ने इस बात का भी जवाब दे दिया कि अगर तुम्हारे पास ये अकीदा है, ईमान है, तो समझ रहे हो कि परवरदिगार ही ने मोहम्मद को मोहम्मद बनाया है, परवरदिगार ही ने अली को अली बनाया है, हसन को हसन बनाया है, हुसैन को हुसैन बनाया है, फातिमा को फातिमा बनाया है, फिर अगर तुम खुद या फातिमा कहकर कोई दुआ मांगते हो तो ऐसा नहीं है कि हम कोई नए खुदा से मांग रहे हैं, ये खुदा ही की अता करदा हस्तियाँ हैं कि जिनसे हम मांग रहे हैं। और जब आम जिंदगी के अंदर इंसान डॉक्टर के पास जाता है और कहता है कि डॉक्टर साहब मेरा इलाज कर दीजिए, मेरी मदद कर दीजिए, मेरा मसला हल कर दीजिए, तब तो किसी को शर्क का शायबा नहीं होता। जब हम या मोहम्मद या अली कहते हैं तब शर्क याद आता है। कैसे हो सकता है कि तबीब से शिफा हासिल करने की नीयत से इंसान जाए और उसे शर्क ना कहा जाए, और इन हस्तियों के पास शिफा की नीयत से जाए और शर्क कहा जाए। तबीब के पास जाना भी उस वक्त ठीक है जब हमारा नजरिया यह हो कि तबीब को खुद ताकत देने वाली जात परवरदिगार की जात है, तो तबीब को यह कहकर हम कह सकते हैं कि ऐ तबीब तुम मेरी मदद करो, ऐ तबीब तुम मेरा इलाज करो, मेरे मसले को हल करो। जब एक आम डॉक्टर को कहना जायज है तो जो कायनात का तबीब हो, जो कायनात का हबीब हो, उसको पुकारना क्यों जायज नहीं होगा। इसलिए या मोहम्मद कहना भी सही है, या अली कहना भी सही है, लेकिन इंसान को हिफ्ज़ मरातिब का ख्याल होना चाहिए। इनको जितनी ताकत मिली है वो खुदा ही के जरिए मिली और खुदा ने पसंद किया है। माशाल्लाह माशाल्लाह, वाह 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 वाह, माशाल्लाह। इस बच्चे की सेहत सलामती के लिए दुरूद पढ़ दीजिए, मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो या मोहम्मद या अली कहना ये खुद रिवायात के अंदर आया है। हत्ता जो हम दुआए फरज पढ़ते हैं, इलाही अदुमल बला वबहल वबरहल खफा, उसमें हम दरमियान में जाकर यही कहते हैं या मोहम्मद ओ या अली, या अली ओ या मोहम्मद, इकफियानी फ़इन्नकुमा काफियान वंसुरानी फ़इन्नकुमा नासिरान। ए मोहम्मद मुस्तफ़ा, ए अली मुर्तज़ा, और ए अली मुर्तज़ा और ए मोहम्मद मुस्तफ़ा, आप दोनों मेरे लिए काफ़ी हैं, और जब मैं मदद को पुकारता हूँ तो आप दोनों मेरी मदद को आते हैं। तो परवरदिगार को पसंद है पुकारना या मोहम्मद कहकर, या अली कहकर। अगर कोई इस चीज़ से नापसंद करता होगा तो वो सिर्फ शैतान होगा जो या मोहम्मद या अली को पसंद नहीं करता। इसलिए घबराइए नहीं, मांगना या मोहम्मद कहकर या अली कहकर कोई हर्ज नहीं रखता। लेकिन हाँ, अलबत्ता इंसान के जहन में होना चाहिए कि ये कोई नए खुदा के नाम नहीं है, ये खुदा के बंदगान खास के नाम है, और खुद खुदा भी पसंद करता है कि उसके बंदों को याद किया जाए। ये बिल्कुल ऐसा ही है, मैं एक बिला तशबीह मिसाल दे रहा हूँ कि कभी ऐसा इंसान खुश होता है कि उसकी खुद की इज्जत की जाए, लेकिन अगर उसके सामने उसके बच्चों की तारीफ की जा रही हो तो ज्यादा खुश होता है। क्यों? क्योंकि बच्चों की तरबियत करने वाला इंसान खुद होता है।
परवरदिगार ने तरबियत की है मुस्तफ़ा की, मुस्तफ़ा ने तरबियत की है मुर्तज़ा की। जब इन पाक हस्तियों के नाम लेते हैं तो परवरदिगार खुश होता है कि मेरे तरबियत याफ्ता हैं जिनको याद किया जा रहा है। अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह या अली। तो अली मुर्तज़ा को पुकारने में कोई हर्ज नहीं है। और आज जिस जंग का हम जिक्र करने जा रहे हैं, जंग खैबर, उसमें वो जो मिला नबी अकरम ने शाह फरमाया, जो आज के सूफी हों, आज के आरिफ हों, किसी मसलक किसी मकतब से भी ताल्लुक रखते हों, कहते हैं इससे ज्यादा मुजर्रब कोई दुआ नहीं है जिसका आगाज इस जुमले से होता है, नाद अली मदहर अल अजाइब। नाद अली मदहर अल अजाइब तजिदहु औनन लक फिन नवाइब कुल हम व गम सयंजली बिविलायतिक या अली। और ये हदीस कुसी है, हदीस कुसी भी मंसूब है, बाज ने तहकीक की है, इस नतीजे पर पहुंचे कि ये मंसूब है परवरदिगार आलम से। बाज ने कहा है कि नहीं, हमारे पास सनद बहुत ज्यादा मुस्तहकम नहीं है, इसलिए लगता है ये कि किसी शायर का कलाम है, शायर का कलाम हो या परवरदिगार का कलाम हो, खुद ये जिक्र इतना वजनी है और इतनी मुश्किल कुशाई करता है कि बता रहा है ये जिसके नाम पर जिक्र है वो खुद मुश्किल कुशा होगा। और ये हम जब टेलीविजन पर जाते हैं तो खुद अहले सुन्नत कभी कभार किसी सूफी को बुलाया जाता है जो लोगों के मसाइल को हल करता है, लोगों के सवालात के जवाब देता है, तो उन्होंने खुद ये जिक्र बताया है, जब कोई बहुत बड़ी मुसीबत आए तो ये जिक्र पढ़ा करो, नाद अली मजहर अल अजाइब, के परवरदिगार ने अपने नबी से कहा ए नबी तुम अली को पुकारो जो अजाइब का मजहर है, कुल हम मिन व गम मिन सयंजली, कोई मुसीबत हो कोई परेशानी हो ये उस मुसीबत को खत्म कर देता है, बिविलायतिका या अली, अली की विलायत के सदके में हर एक की परेशानी को दूर हो। अली का नाम लेना इबादत है, अली का जिक्र सुनना इबादत है, अली का जिक्र करना इबादत है। और जंग खैबर का मौका है, इसलिए मैं एक और बात भी आपकी खबर कर रहा हूँ, मौला मुत्तकियान की शुजात इतनी निराली थी कि हर मुजाहिद जब मैदान में जाया करता था तो वो ज़रा पहना करता था, और उसकी ज़रा ऐसी होती थी कि जो आगे से भी उसे रोकती थी पीछे से भी उसे रोकती थी, क्योंकि पीछे से भी कभी हमले हो जाते हैं, पीठ पीछे भी हमले होते हैं, लेकिन मेरे मौला की जो ज़रा होती थी वो सिर्फ आगे से होती थी, पीछे से ज़रा नहीं होती थी। तो किसी ने सवाल किया, या अमीरुल मोमिनीन कोई पीछे से भी आप पर हमला कर सकता है? मेरे मौला ने जवाब दिया कि जब मैं काफिरों का मुकाबला करता हूँ तो सीना सामने रखता हूँ, कभी भी हमला होगा तो मुझ पर सामने से हमला होगा, पीछे से हमला नहीं हो सकता। क्या नहीं मौला, कभी हालात तब्दील हो जाते हैं, कभी इंसान को भागना पड़ता है, पुश भी दिखानी होती है। क्या अली वो है ही नहीं कि जो किसी मैदान में पुश दिखाए? कि पुश्त बचाने के लिए जरा की जरूरत हो ना, मैं किसी जाते हुए और भागते हुए का मुकाबला करता हूं, और अगर ना कोई मेरे मुकाबले पर आ जाए तो मैं भाग जाता हूं, इसलिए मुझे पुश्त पर जरा की जरूरत नहीं है। हत्ता किसी ने कहा कि या अमीर मोमिनीन आपकी जो सवारी है बहुत कमजोर है, बहुत ऐसे चलती है। इमाम ने फरमाया तब भी मुझे कोई परवाह नहीं है क्योंकि मैं किसी भागते हुए का पीछा नहीं करता। माशाल्लाह ये बच्चा इतना अच्छे नारे लगा रहा है, मुझे मालूम है कि अभी जिस तरह से तरबियत हुई है उसमें अभी पहले कदम पर और पहले स्टेप पर ये पहुंच चुका है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि कुछ इसकी हौसला शिकनी करके उसे पहले स्टेप से मैं नीचे गिरा दूं। इसी तरीके से नारा लगाते रहे, चाहे वक्त हो वक्त ना हो, इसका नारा लगाना ये बताएगा कि अली वाले वो होते हैं जो बचपन से अली वाले होते हैं, ये माँ की आगोश में नामे अली को सुनते हैं, इसलिए हमें परवाह नहीं है कि हमारे नुक्ते को मुकम्मल होने दे या ना होने ना दे। जब किसी सवारी पर मेरे मौला सवार होते हैं, फरमाते हैं कि कोई भागता हुआ हो मैं उसका पीछा नहीं करता, और अगर कोई मेरे मुकाबले में आए तो मैं कभी तेज रफ्तारी से भागता नहीं हूं, इसलिए मुझे ऐसे तेज रफ्तार घोड़े की जरूरत नहीं है
कि जो मुझे किसी और मकाम की तरफ ले जाए। तो अली इब्ने अबी तालिब की शुजात ऐसी है, लेकिन खैबर के मार्के में और बाकी मार्कों में फ़र्क है। तवज्जो रखिएगा, फ़र्क क्या है? फ़र्क यह है कि बदर का जब मौका आया तो अली पहले से मौजूद थे, औहद का मौका आया अली पहले से मौजूद थे, खंदक का मौका आया अली पहले से मौजूद थे। खैबर वो वाहिद जंग है जिसमें सभी हैं, अली नहीं है। और नबी ने यह जंग शायद इसलिए भी मुनाकिद की होगी ताकि आज पता चल जाए अली के बगैर मुसलमानों का हाल क्या होता है। लश्कर लेकर चले, अली साथ मौजूद न थे। बाज़ रवायतें कहती है कि मदीना के अंदर थे, बाज़ कहती है कि नहीं, लश्कर में साथ तो थे लेकिन सफ़े अव्वल में नहीं थे, पीछे पीछे थे। क्यों? क्योंकि आशोब चश्म में मुब्तला थे, आंखें दुख रही थी, आंखों में तकलीफ थी, इसलिए लश्कर के पीछे पीछे थे। लेकिन उस दर्द और तकलीफ के अंदर भी रिवायत अजीब है, रिवायत कहती है कि पूरे लश्कर के लिए जो गंदम पीसने का काम होता था वो अली कर रहे थे। गोया अली आज अपना नमक खिला रहे हैं, आज अली का नमक खा लो, कल नमक हरामी ना करना। जो मक्का में थे उन्होंने अबू तालिब का नमक खाया था, आज मदीने वाले अली इब्ने अबी तालिब का नमक खा लें। और नबी अकरम ने यहां से लश्कर को रवाना किया खैबर के मकाम पर। लेकिन मैं रोक कर एक बात की वजाहत करना चाहूंगा, और ये हमारे नौजवानों के जहनों में सवाल पैदा होता है, क़िबला हमने तो ये सुना है कि नबी ने कभी भी किसी जंग में पहल नहीं की, हमेशा उनके ऊपर हमला हुआ है, नबी ने दिफा किया है, ये क्या हो गया खैबर में कि खुद नबी मदीना से जा रहे हैं खैबर के मकाम पर? ये तो नबी ने जंग के अंदर पहल कर रहे हैं, तो ये कानून ये उसूल टूट जाता है कि हर मकाम पर नबी ने दिफा किया है, नबी ने कभी जंग में पहल नहीं की। खैबर में तो हमें नजर आ रहा है कि नबी पहल कर रहे हैं, यहूदियों के मुकाबले पर जा रहे हैं। तवज्जो रखिएगा, इस सवाल का जवाब हमारे नौजवानों को मालूम होना चाहिए, नबी ने कभी भी किसी जंग में पहल नहीं की, लेकिन खैबर के मैदान में जो यहूदी मौजूद थे वो वही यहूदी थे जिन्होंने बदर में साजिश की थी, जिन्होंने ओहद में साजिश की थी, जिन्होंने खंदक में साजिश की थी। नबी ने तरीका हमें बताया है जंग करने का, अगर कोई बाहर का दुश्मन तुम पर आकर हमला करे तो तुम्हें दिफा करना है, और अगर कोई अंदर का दुश्मन मौजूद हो तो उस पर जाकर चढ़ाई करनी है। इसीलिए आज दहशतगर्दों के अड्डों पर हमले किए जाते हैं। सवाल किया जाएगा, भाई दहशतगर्दों ने तो आप पर हमला नहीं किया, कहा नहीं, ये दहशतगर्द ऐसे हैं जो हम पर कभी भी हमला कर सकते हैं, ये साजिश करने वाले हैं, ये दहशतगर्दों के आलाकार हैं, इसलिए नबी अकरम ने जाकर इन पर हमला किया, क्योंकि अगर इन्हें छोड़ दिया गया तो ये कभी भी किसी वक्त हमला कर सकते हैं। और कुरान ये कहता है अल फितनतु अशद्दु मिनल कत्ल, जो काफिर कत्ल करने के लिए तुम्हें आ रहे हैं वो छोटा जुर्म कर रहे हैं, और जो शहर के अंदर फितना फसाद पैदा कर रहे हैं वो बड़ा जुर्म कर रहे हैं। इसलिए फितना फसाद को इंसान को दबाना है, ख़त्म करना है। तो नबी अकरम खैबर के मैदान की तरफ आगे बढ़े, और इसके अंदर वो अफराद थे कि जिनको मदीना से निकाला गया था, और उनको कहा गया था कि तुम्हें जिला वतन किया गया, मदीना छोड़ दो, ये सरजमीन छोड़ दो, लेकिन ये खैबर में रुक गए थे, चूंकि बात नहीं मानी थी, फरमाने रसूल अकरम को नहीं माना था, इसलिए किबले खैबर पर हमला हुआ। अब नबी अकरम पहुंचे किले खैबर पर, कितनी तादाद थी? 1400, या मैं कहूं 1400, 1400 की तादाद थी। और यहूदियों की तादाद कितनी थी? 10,000 से 18,000 यहूदी बयान किए गए, और उन 18,000 का सरबरा और लीडर और अलमदार सब कुछ वो मरहब था। ऐसा नहीं है जैसे मुसलमानों का लश्कर था कि सरबराई पैगंबर के हाथ में है, अलमबरदारी मौला अली के हाथ में, नहीं, सब कुछ मरहब के हाथ में था। आप बेटा मुझे तो रुकने भी नहीं देंगे, जहां मैं रुकता हूं वहां आप बोल पड़ते हैं। तो मरहब पूरे लश्कर का अलमदार भी है, सरबरा भी है, सरदार भी है। मरहब अगर मर गया तो पूरा लश्कर बिखर जाएगा। मरहब के मुकाबले में पहले बहुत सौ को भेजा गया,
और ये रिवायत में अहले सुन्नत किताबों से देखकर आपकी खबर कर रहा हूं, जब पहला दिन आया तो पहले को भेजा, दूसरा दिन आया तो दूसरे को भेजा, तीसरा दिन आया तो ऐलान किया कल मैं अलम उसको दूंगा जो कर्रार होगा गैर फर्रार होगा, अल्लाह रसूल से मोहब्बत करने वाला होगा, अल्लाह रसूल से मोहब्बत करने वाले होंगे। सब के सब इंतजार कर रहे हैं, अली इस जंग में नहीं है इसलिए हम में से ही किसी को अलम मिलेगा। और ये इंतजार ऐसा है कि जो रिवायतों के अंदर साहबे कराम ने बयान किया है, खैबर की रात में हम सोए नहीं थे इस इश्तियाक के अंदर के कल हमें अलम मिलने वाला है। और नबी ने फरमाया है जिसको मैं अलम दूंगा वो कामयाब होकर वापस आएगा, इसलिए किसी को नींद नहीं आई। लेकिन जब कल अलम देने का वक्त आया नबी ने फरमाया अली कहां है, बताया गया वो तो बीमार हो गए हैं, आशोब चश्मे मुब्तला हैं, वो तो बीमार हैं, यहां मौजूद नहीं हैं। क्या मेरा परवरदिगार मुझे हुक्म देता है कि अली को अलम दो ताकि तुम्हें जंग में कामयाबी हासिल हो। तो अलम अली इब्न अबी तालिब के हाथ में दिया गया, लेकिन यहां पर दो मौजज़े दिखाए गए, एक मौजज़ा नबी ने दिखाया, एक मौजज़ा अली ने दिखाया। जब नबी के मौजज़ा दिखाने का वक्त आया अली इब्न अबी तालिब करीब आए, अपना लुआब दहन अली की आंखों में लगाया, लुआब रसूल का आना था, अली की आंखें ठीक हो गई। यह है तासीर लुआब रसूल, जिस हसन को लुआब चुसाया हो, जिस हुसैन को लुआब चुसाया हो, जिस अली को लुआब चुसाया हो, जब जाहिरी तौर पर यह जख्म को दूर कर देता है तो रूह को कैसी पालीदगी नसीब करता होगा। लुआब रसूल की तासीर ये थी, अली मुर्तजा ठीक हो गए, जंग के लिए जाने के लिए तैयार हो गए। दूसरा मौजा अली ने दिखाया, जब कले खैबर को फतेह कर लिया, दरवाजे खैबर को तख्त बना दिया ताकि इस तख्ते के ऊपर लोग जाएं और किले खैबर में दाखिल होने के बाद माल गनीमत हासिल करें, तो हजरत उमर बिन खत्ताब मौला अली के पास तशरीफ लाए, कहा या अली हमसे तो ये दरवाजा हिलता नहीं था, आपने दरवाजे को न सिर्फ ये के निकाला है बल्कि उखाड़ दिया और उखाड़ के इसको पुल बना दिया, आपके पास इतनी ताकत इतनी जरूरत कैसे आई। उस वक्त मेरे मौला ने फरमाया ये मेरी मौजज़ाती ताकत थी, मा कलअतु बाब खैबरा बिकुव्वतिन जिस्मानिया बल कलअतुहु बिकुव्वतिन रहमानिया, मैंने अपनी जिस्मानी कुव्वत से बाब खैबर नहीं उखाड़ा, अल्लाह की रहमानी कुव्वत से बाब खैबर उखाड़ा। अली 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 या अली मदद हक हैदर। नाम अली से भी बहुत सारी हाजतें पूरी हो जाती हैं, नाद अली से बहुत सारी हाजतें पूरी हो जाती हैं, लेकिन उरफा ने इस वाक़े के बाद एक और दुआ तजवीज़ की और वो खुद हमारे असाज़ा ने बयान की है। फरमाते हैं कि अगर ये दुआ तुम मांगोगे यकीन तुम्हारे रिस्क में कुशादगी होगी, क्योंकि आज यहूदियों के मुकाबले में फतह मिली है, जो पैसे वाले थे सरवत वाले थे, अगर इनकी नाकामी पर तुमने खुशी मनाई तो तुम्हारे रिस्क में परवरदिगार कुशादगी करेगा। वो कौन सी दुआ है, फरमाते हैं कि जब जुमे का दिन ख़त्म हो रहा हो, जुमे का दिन ख़त्म हो रहा हो, तो इशा की नमाज मगरिब और इशा की नमाज के दरमियान खाने के दस्तरखान पर बैठकर प्याज अपने हाथ में उठाकर यह दुआ पढ़ना, अल्लाहुम्मा सल्ले अला नबील करशी वल अनिल यहूद अल खैबरी, परवरदिगार तू नबी कुरैशी पर अपनी रहमत नाजिल फरमा और खैबर के यहूदी मरहब पर अपनी लानत नाजिल फरमा। इस दुआ के सदके में जिसमें सलाम और रहमत भी है दुश्मन पर लानत भी है, परवरदिगार रिस्क में कुशादगी अता फरमा। और जितना हो सके इस वजीफे को आगे पहुंचाइएगा, बहुत मुजर्रब वजीफा है जो आमतौर पर मिलता नहीं है, आम किताबों के अंदर ये जिक्र नहीं किया गया, ये बिल्कुल खास और खास औरफा की तरफ से मोमिनीन कराम के लिए आशिकीन अहले बैत के लिए आया है कि इन दो जुमलों के जरिए अपने रिस्क में कुशादगी तलब करो, अल्लाहुम्मा सल्ले अला नबील करशी वल अनिल यहूद अल खैबरी।
तुम्हारे रिस्क में कुशादगी नसीब होगी। तो खैबर की फतह अली इब्न अबी तालिब के हाथों में हो गई, लेकिन नहीं अजीजो, अभी तो खैबर का आगाज हुआ है। हम सवाल ये करेंगे, ये तख्त जो बनाया है ये क्यों बनाया, बनाने की जरूरत क्या थी? कहेंगे कि मुसलमान इसके ऊपर से जाए माल गनीमत हासिल करें, तो मुझे फिर ये जुमला कहने दीजिए, अली जब दुनिया में तुम्हारे लिए सिरात बना सकते हैं तो आखिरत में भी अली ही के बनाए हुए सिरात की जरूरत पेश आएगी। जो दुनिया में अली के सिरात से गुजरता है वही दुनिया पाता है, जो आखिरत में अली के बनाए हुए सिरात से गुजरेगा वो आखिरत पाएगा। नारा हैदरी होना चाहिए। अली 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 या अली या अली या अली। और ये अली का किरदार है, वो दूसरों का किरदार था। अली जंग में सबसे पहले गए थे, माल में सबसे पीछे रहे। वो जंग में सबसे पीछे थे, माल में सबसे आगे रहे। और ये तारीख के जुमले हैं कि खैबर की फतह के बाद मुसलमानों को जितना माल मिला है उतना किसी और फतह के बाद नहीं मिला था। सबकी तिजोरियां भर गई, सबके घर के हालात तब्दील हो गए, सबको खाना पीना मिलना शुरू हो गया। तो मुझे कहने दीजिए, मक्का होता है तो फातिमा की माँ मक्के वालों को खिलाती है, मदीना आता है तो फातिमा का शौहर मदीने वालों को खिलाता। और मौलाना मुत्तकियान ने माले गनीमत को छोड़ दिया, वहीं सारे मरहब के जितना उसके औजार थे, जितना जेवरात थे, सबको छोड़ दिया और खाली हाथ दरे सैयदा पर आए। सैयदा ने सवाल किया, या अमीरुल मोमिनीन, आप खाली हाथ क्यों आए हैं? क्या आपने किसी जंगजू को नहीं मारा, किसी को वासिले जहन्नम नहीं किया? मेरे मौला ने फरमाया, होगा यकीनन हमने हमारे हब को वासिले जहन्नम किया है, लेकिन अली वो है जो माल लुटाने वाला है, माल लूटने वाला नहीं है। और सैयदा ने जवाब दिया, ए अली, अगर आप माल लूट कर आते तो सैयदा गजबनाक हो जाती, आप माल लुटा कर आए हैं, आपने सैयदा को खुशहाल कर दिया। लेकिन परवरदिगार ने एक आयत नाजिल की, ए रसूल वआती ज़ल क़ुरबा हक़हू, ए रसूल तुम भी अपने रिश्तेदारों को उनका हक अदा कर दो। और अहले सुन्नत किताबों के अंदर भी रिवायत मौजूद है, जैसे ये आयत नाजिल हुई जो खैबर में बाग फिदक मिला था वो पैगंबर अकरम ने सैयदा के हवाले की, आता फदका। ये मैं रिवायत पढ़ रहा हूं अल्लामा सूती की किताब दुरुल मंसूर से, खुद वो कहते हैं नबी की जिंदगी में फातिमा को फदक मिल गया। अब ये बहस नहीं है कि फदक फातिमा की मीरास था या नहीं था, मीरास का मसला नहीं है, फातिमा की मीरास का नाम फदक नहीं है, फातिमा की मिल्कियत का नाम फदक है। और मैं सवाल करूंगा, अगर फातिमा की मीरास का नाम फदक था और फातिमा को मीरास नहीं मिली, ये कहकर ये सदका है, ये मुसलमानों का हक है, तो जब मुसलमानों का हक मिलकर सारे मुसलमान उसको ले सकते हैं, सारे मुसलमान उसको कबूल कर सकते हैं, तो फिर ये बताए रसूल के पहलू में कैसे इन्हें जगह मिल गई? कहेंगे रसूल के पहलू में जगह इसलिए मिली है क्योंकि इनके पास मीरास का एक हिस्सा आया था। जब इनके लिए मीरास लेना जायज है तो फातिमा जहरा तो अखलूती वारिस थी, तो फातिमा जहरा के लिए क्यों जायज नहीं होगा? तो फदक अपनी जिंदगी में पैगंबर अकरम ने हजरत जहरा के सुपुर्द किया था। क्या बात है, माशाल्लाह या अली। एक सवाल जो कभी कभार हमारे बरादरान की तरफ से आता है कि खुद आपकी किताबों में लिखा हुआ है, तवज्जो रखिएगा, किताबें काफी के अंदर ये रवायत मौजूद है, नबी अपने बाद इल्म छोड़कर जाता है, किताब छोड़कर जाता है,
और नबी की मीरास उसकी किताब होती है या उसका इल्म होता है। और नबी कोई खास चीज छोड़कर नहीं जाता, नबी इल्म और किताब छोड़कर जाता है। काफी के अंदर आप खुद ये कह रहे हैं कि नबी ने कुछ नहीं छोड़ा सिवाय इल्म और किताब के, तो फिर कैसे हो सकता है कि फदक फातिमा का हक हो, वो जमीन फातिमा का हक हो, वो घर फातिमा का हक हो। आपकी खुद किताब ये कह रही है कि नबी को छोड़कर नहीं जाते सिवाय इल्म और किताब के, तो फिर क्या जवाब दिया जाएगा? जवाब इनको मुंह तोड़ दिया जाएगा कि नबी इस दुनिया में आए थे इल्म फैलाने के लिए, आए थे हिदायत करने के लिए। जब कोई डॉक्टर भी इस दुनिया से जाता है तो सवाल किया जाता है इस डॉक्टर ने क्या छोड़ा, बताया जाता है इसने ये थीसिस छोड़े, ये मकाला छोड़ा, ये इक्विपमेंट छोड़ा, ये इजादात छोड़ी। तो सवाल क्या जाएगा, जब डॉक्टर चला गया तो उसका क्या कोई घर तकसीम नहीं होगा, उसका कोई गाड़ी तकसीम नहीं होगी, उसके लिबास तकसीम नहीं होंगे? कहेंगे हाँ वो भी तकसीम होंगे, लेकिन असल डॉक्टर जो छोड़ कर गया है वो इल्म छोड़ कर गया है, वो मकाला छोड़ कर गया है, वो थीसिस छोड़ कर गया है, वो अपनी इजादात छोड़ कर गया है। दुनिया के डॉक्टर के लिए बात समझ में आ जाती है, डॉक्टर जाता है तो मकाले और थीसिस छोड़ कर जाता है। अल्लाह के रसूल के लिए बात समझ में नहीं आती, रसूल के आने का मकसद इल्म पहुंचाना था, किताब पहुंचानी थी, हिदायत पहुंचाना था। लिहाजा असल मीरास नबी के इल्म और किताब होता है, लेकिन जब नबी इस दुनिया में आया है उसका भी कोई घर है, उसकी भी कोई सवारी है, उसके भी कुछ असबाब हैं, वो किसके सुपुर्द किए जाएंगे? हो नहीं सकता कि वो चीजें उम्मत के सुपुर्द कर दी जाए जबकि उनकी औलाद बाकी हो। आदम के चले जाने के बाद मीरास उनकी औलाद को मिली, नूह के चले जाने के बाद मीरास उनकी औलाद को मिली, इब्राहिम के चले जाने के बाद मीरास इस्माइल और इसहाक को मिली, याकूब के चले जाने के बाद उनकी मीरास उनकी औलाद को मिली। हर नबी दूसरे नबी से मीरास पा सकता है। कायनात का सबसे अजीम नबी अपने वारिस को बेवही मीरास छोड़कर जाएगा? तो असल मीरास नबी की इल्म होता है, वो भी उसने छोड़ा है और हकीकत में वही छोड़ने के लिए आया है। लेकिन ऐसा हो नहीं सकता कि नबी घर के बगैर हो, नबी मकान के बगैर हो, वो मीरास किसको मिलेगी? वो उनकी औलाद ही में मुंतकिल होगी। और मैं आपकी खदमत में एक और रिवायत पेश करूं, शायद हमारे कुछ दोस्तों के लिए नई बात हो। मावर्दी ने किताब लिखी है अहकाम सुल्तानिया, उसके सलामत रहे बेटा, कुछ अशार कल के लिए भी छोड़ने हैं हमें, अभी कुछ मजलिस से बाकी हैं, आशूर तक आपको अशार पढ़ने हैं। एक मिलकर दुरूद पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। सलामत रहे जी आप। तो अहकाम सुल्तानिया में मावर्दी ने यह रिवायत लिखी है, तवज्जो रखिएगा। कहता है कि जब नबी के वालिद और वालदा इस दुनिया से रुखसत हुए तो उनकी मीरास किसको मिली? बेदार हो तो नबी के भी वालदैन हैं या नहीं है? नबी के वालिद जब इस दुनिया से गए तो क्या मीरास उम्मत में तकसीम हो गई? वालदा इस दुनिया से गई, मीरास की उम्मत में तकसीम हो गई। इसका मतलब यह हुआ कि नबी वो होता है जो अपने बाप की मीरास भी लेता है, माँ की मीरास भी लेता है। जब नबी खुद वालदैन की मीरास ले सकता है तो नबी की औलाद नबी की मीरास क्यों नहीं ले सकती? ये जहन में रखिएगा और ये हवाला पेश कीजिएगा, अहकाम सुल्तानिया में मावर्दी ने लिखा है कि इतने ऊंट नबी को मिले मीरास में, इतने भेड़ बकरियां मिली नबी को मीरास में, इतने लिबास मिले नबी को मीरास में, इतने असलहे मिले नबी को मीरास में। तो नबी जब ये सारी चीजें अपने वालिदैन से ले सकता है तो नबी की औलाद के नबी से ये मीरास नहीं ले सकती। इसलिए हमारा और उनका इख्तलाफ सिर्फ इस बात के अंदर है। और देखिएगा कि हमारे मकतब में और उनके मकतब में फर्क क्या है। उनके मकतब की बुनियाद इस घड़ी हुई रिवायत पर है जिसको रदी के टुकड़े में डाल देनी चाहिए, और हमारे मकतब की बुनियाद उस रिवायत पर है जिसको सुनने वाले गदीर में लाख होते हैं। एक रिवायत वो है जिसका रावी एक है, वो रिवायत बयान करने वाला है अपने ही फायदे की, और दूसरी रिवायत वो है जिसका रावी खुद नबी है, जिसके रावी 12 हैं,
जिसके रावी 1 लाख अफराद सहाबाए कराम हैं, जिसके बाद आने वाले ताबईन हैं, तबे ताबईन हैं, तो बताओ किसकी बुनियादें मजबूत हैं, उसकी बुनियादें जिसका रावी 1 है या उसकी बुनियादें जिसके रावी 1 लाख हैं। और फिर महसूस कीजिएगा ये रिवायत इतनी ज्यादा गिरी हुई रिवायत है कि खुद इमाम फखरुद्दीन राजी ने एतराफ किया है। वो कहते हैं कि अगर नबी अकरम ने ये मीरास का मसला सिखाना भी था तो नबी बहुत बड़े मुबल्लिग थे, और मुबल्लिग की पहचान ही होती है कि वहां वो बात बयान करे जो उसके काम की हो। तवज्जो रखिएगा, अभी मैं इस मिंबर पर आया हूं, मुझे मालूम है कि यहां पर कैसा मजमा आएगा उस हिसाब से बात की जाए। किसी और मुल्क में इंसान जाएगा खिताबत करने के लिए, वहां उस मुल्क के हिसाब से बात की जाएगी। अगर कोई और शख्स आएगा सवाल करने के लिए, हम देखेंगे सवाल करने वाला कौन है, किस मसलक से है, उसको वैसे जवाब दिया जाएगा। तो जो आम से छोटे मोटे मुबल्लिग होते हैं वो भी हर एक को हर बात नहीं बोलते। नबी है मुबल्लिग आजम, उनसे ज्यादा बेहतर कोई तबलीग करना जानता नहीं है। क्या उनको नहीं पता था मीरास का मसला उसे बताया जाता है जो वारिस बन सकता हो, उसे नहीं बताया जाता जिसका मीरास से दूर दूर का कोई ताल्लुक ही ना हो। इमाम फखरुद्दीन राजी ने खुद इस बात को बयान किया है, अगर ये रिवायत सच्ची होती तो हम उस वक्त इसे सच्चा मानते जब इसकी रिवायत करने वाली या फातिमा जहरा होती, या हसनैन करीमैन होते, या अली या मुर्तजा होते, या पैगंबर के चचा अब्बास होते, क्योंकि ये वारिस बन सकते थे। नबी को चाहिए था कि इन्हें ये वाली हदीस सुना कर जाते। अगर नबी की हदीस मीरास वाली वो सुना रहा है जिसका मीरास से कोई ताल्लुक नहीं होता, पता चलता है ये नबी की हदीस हो नहीं सकती, क्योंकि अगर इसको हदीस मान लिया जाए तो नबी की तबलीग पर हर्फ आता है, नबी की तबलीग पर हर्फ आता है, इसलिए नबी ये रिवायत बयान नहीं कर सकते। तो ये सारी मिल्कियत हजरत जहरा की थी, और फदक की जमीन ऐसी जमीन है, पैगंबर के चले जाने के बाद उन दोनों ने इस पर कब्जा किया, उसके बाद दोबारा से सैयदा को ये जमीन दी गई। तवज्जो रखिएगा, फिर हालात तब्दील हुए, ये जमीन छीन ली गई, फिर बनी अब्बास का दौर आया, ये जमीन दे दी गई, फिर हारून का दौर आया, हारून ने छीन ली, मामून का दौर आया, मामून ने दे दी। मेरा सवाल सुनिएगा, मेरा सवाल यह है कि अगर बागे फिदक जहरा का और औलादे जहरा का हक ही नहीं था तो ये देते क्यों हैं, ये बार बार देते क्यों हैं? इनका बार बार इस जमीन को देना बता रहा है कि हक सैयदा और औलादे सैयदा ही का था, इन्होंने इस पर कब्जा किया था। जब हुकूमत को जरूरत पेश आती थी तो ये जमीन ले लेते थे, जब बाग की जरूरत पेश आती थी बाग ले लेते थे, जब जरूरत खत्म हो जाती थी दे देते थे। इनका लेना और देना बता रहा है वो हदीस कितनी ज़ईफ़ थी, वो रिवायत कितनी झूठी थी, जिस पर खुद अमल नहीं करते, जिन पर आने वाले हुक्मरान अमल नहीं करते। इसलिए कभी वो लेते हैं कभी वो देते हैं, और ले देकर बताते हैं। जो रिवायत भी बनाई गई है वो ले देकर ही बनाई गई है। और जब जंग खैबर खत्म हो गई उसके बाद मेरे मौला ने, मेरे नबी ने एक ऐसी हदीस अली की शान में बयान की जो शायद हम में से बच्चा बच्चा जानता है, लेकिन शायद ये नहीं जानता कि ये खैबर के मौके की है। जिस तरीके से खंदक के मौके पर फरमाया था ज़रबतु अली यौम अल खंदक अफ़ज़लु मिन इबादत सक़लैन, इस मौके पर इस अमल के बाद क्या फरमाया नबी ने, फरमाया ए अली मन अराद अन यंज़ुरा आदम फी इल्मिही व अना फी खुल्क़िही व इला इब्राहिम व इला मूसा व इला यहया व इला ईसा फलयंज़ुर इला अली इब्न अबी तालिब। खैबर के मौके पर फरमाया था, मुस्तदरक अल सहीहैन की रिवायत है, हाकिम निशापुरी ने लिखा, इन रसूलुल्लाह यकूल यौम खैबर, खैबर के दिन नबी ने फरमाया था अगर कोई आदम की ज्यारत करना चाहे, नूह की ज्यारत करना चाहे, इब्राहिम की ज्यारत करना चाहे, मूसा की ज्यारत करना चाहे, ईसा की ज्यारत करना चाहे, यहया की ज्यारत करना चाहे, और मेरे अखलाक की ज्यारत करना चाहे, वो सिर्फ अली की ज्यारत कर ले, सभी की ज्यारत हो जाती है। और मैं बढ़कर एक और जुमला कहना चाहूंगा, हमारे यहाँ बड़ी बहस होती है अली को रजी अल्लाह कहना चाहिए या अलैहिस्सलाम कहना चाहिए।
मैं इस बहस को भी खत्म करता हूं। मैं सवाल ये करूंगा, अगर अली आदम की तरह है, बल्कि नहीं, आदम को अगर देखना हो तो अली को देखो, नूह को अगर देखना हो तो अली को देखो, इब्राहिम को देखना हो अली को देखो, मूसा और ईसा को देखना हो अली को देखो। सवाल मेरा यह है, आदम के साथ रजी अल्लाह कहते हो या अलैहिस्सलाम कहते हो? नूह के साथ रजी अल्लाह कहते हो या अलैहिस्सलाम कहते हो? इब्राहिम के साथ रजी अल्लाह कहते हो या अलैहिस्सलाम कहते हो? मूसा के साथ रजी अल्लाह कहते हो या अलैहिस्सलाम कहते हो? ईसा के साथ रजी अल्लाह कहते हो या अलैहिस्सलाम कहते हो? जब हर एक नबी को अलग अलग अलैहिस्सलाम कहते हो, तो 1,24,000 अंबिया का एक वारिस तुम्हें मिल जाए, उसे क्या रजी अल्लाह कहोगे? अली 1,24,000 अंबिया के मजमूए और निचोड़ का नाम है। यूसुफ के हुस्न के बारे में तारीखें भरी हुई हैं, लेकिन पैगंबर ने नहीं फरमाया यूसुफ को देखना भी इबादत था, फरमाया नहीं, अली को देखना इबादत है। क्यों? क्योंकि अली अली नहीं है, यदुल्लाह है, लिसानुल्लाह है, ऐनुल्लाह है, उज़्नुल्लाह है, नफ्सुल्लाह है। जिस तरह से खाने काबा को देखना इबादत है, अली के चेहरे को देखना भी इबादत। और यह भी पैगंबर ने कोशिश की है कि बुग्ज़ अली को लोगों के दिलों से कम किया जाए। बुग्ज़ को मिटाने के लिए पैगंबर ने बहुत सारी कोशिश की, फरमाया तुम्हारे दिल के अंदर काबे की मोहब्बत है, जैसे काबे को देखना इबादत, वैसे अली को देखना इबादत। दूसरे मौके पर इशा फरमाया, फरमाया अली की मिसाल कुरान मजीद के सूरह तौहीद की तरह है। तुम कुरान पढ़ने के बड़े शौकीन हो, कुरान अली की तरह है। सूरह तौहीद की 3 मरतबा तिलावत करते हो, पूरे कुरान के सवाब हासिल करते हो। फरमाया अली भी 3 की तरह है। अगर अली को जबान से याद करोगे, तुम्हारा 1/3 ईमान मुकम्मल हो गया। अली के दिल से मानोगे, तुम्हारा 2/3 ईमान मुकम्मल हो गया। और अली की इताअत अपने आज़ा और जवारे से करोगे, तुम्हारा पूरा ईमान मुकम्मल हो गया। ऐसे लोगों के दिलों से अली के बुक्स को खत्म किया है। अली की मिसाल काबे की तरह, अली की मिसाल कुरान की तरह। आगे बढ़ के फरमाया अली की मिसाल अंबिया की तरह, अली की मिसाल ईसा की तरह। कैसे ईसा की तरह? क्या ईसा के मानने वालों के भी 3 ग्रोह बन गए थे? एक ईसा की नबुवत का इनकार करते थे जो यहूदी थे, एक ईसा की ईसाइयत को मानते थे जो सही ईसाई थे, दूसरे ईसाइयत ईसा की ईसाइयत में गुलू करते थे और अल्लाह का बेटा मानते थे, वो ईसाई मुनहरिफ हो गए थे। मुनहरिफ होने वाले भी वासिले जहन्नम होंगे, यहूदी भी वासिले जहन्नम होंगे। जो ईसा को नबी मानेगा वही सिरात मुस्तकीम पर होगा। फरमाया अली तेरी मिसाल भी ईसा की तरह है। कुछ ऐसे हैं जो तुझे वली खुदा मानते हैं, तुझे वसीय मुस्तफ़ा मानते हैं, तुझे इमाम बरहक मानते हैं, तुझे इमाम मुबीन मानते हैं, तुझे हादी और रहबर मानते हैं, तुझे वसीय मुस्तफ़ा मानते हैं, वो राय हक पर होंगे। कुछ ऐसे होंगे जो तुझे नहीं मानते होंगे, वो भी गुमराह होंगे। कुछ ऐसे होंगे जो तुझे खुदा मानते होंगे, वो भी गुमराह होंगे। जैसे अली के मामले में 2 भटकने वाले थे, 1 सीधे रास्ते पर चलने वाले थे, इसी तरीके से तेरे बारे में भी 2 गुमराह हो जाने वाले हैं, 1 राह रास पर बाकी रहने वाले हैं। किसी ने क्या खूब कहा, नबी खुद साहिब दस्तार कर दे, खुदा खुद अहमद मुख्तार कर दे। खिलाफत के लिए भला वो क्या लड़े, खुदा बनने से जो इनकार कर दे। अली को दूसरों से न मिलाओ, दूसरे अगर सजदा न करते तो उन्हें काफिर कहा जाता, अली अगर सजदा न करते तो उन्हें रब कहा जाता। अली ने सजदा करके बताया है, मैं इमाम हूं, मैं वली या खुदा हूं, मैं खुदा का बंदा हूं, वरना अली सजदा न करते तो न पता चलता। अजीजो, आज अली ही के एक अली बेटे का, अली ही के अली पोते का जिक्र है। अली सजदा करते हैं या अजान देता है? अजाने सुबह हो अली अकबर ने दी, अजाने जोहर हो अली अकबर ने दी। मैं रिवायत देख कर आपकी खिदमत बयान कर रहा हूं। सिर्फ सुबह आशूर की अजान अली अकबर ने नहीं दी है, जोहर आशूर की अजान भी अली अकबर ने दी है।
बता दिया, अली का मानने वाला वो होता है जो सजदा भी करता है, आजान भी देता है, नमाजें भी कायम करता है, अजान और इकामत भी कायम करता है। अली अकबर के जात का नाम है खुदा जानता है। आयतुल्लाह मरशी नजफी कहते हैं कि जब मैं नजफ में था, कोई सख्त तरीन मुश्किल आती थी तो मैं कहीं और नहीं जाता था, हुसैन के अकबर के रोजे पर आता था। आज भी करबला जाइए, आपने देखी होगी जरी चार कोने की जरूरी होती है, किसी भी जरी पर चले जाइए चार कोने की जरूरी होती है। इमाम रजा का रोजा हो, काजमैन हो, सामर्रा हो, नजफ हो, हर जगह पर चार कोनों की जरी होती है। सिर्फ वाहिद करबला की जरी ऐसी है जो चार कोनों की नहीं छह कोनों की है। चार कोने हुसैन के हैं और पाए मुबारक में अली अकबर है। अली अकबर उस जात का नाम है कि छठे इमाम भी करबला आते थे, मौला इमाम हुसैन को सलाम करते थे, तो उस छठे इमाम की ज्यारत मुकम्मल नहीं हो सकती जब तक अली अकबर को सलाम न करे। इमाम की ज्यारत मुकम्मल नहीं हो सकती। अजीजों, अपनी आवाज को आजाद कीजिएगा। आज किसी और को पुरसा पेश नहीं करना, आज खुद हुसैन को पुरसा पेश करना। वो गरीब हुसैन, कोई हुसैन के दिल से पूछे अकबर के जात का नाम है। एक आलिम-ए-दीन थे, जब मिंबर पर आने लगे, किसी नौजवान ने कहा आज इमाम हुसैन के मसाइब पढ़िएगा। जब मसाइब का वक्त आया, उस आलिम-ए-दीन ने अकबर के मसाइब पढ़े। नौजवान ने अगले दोबारा फरमाइश की, आपने कल मेरी बात नहीं मानी थी, आज आप अली अकबर के मसाइब पढ़िएगा, आज आप मौला हुसैन के मसाइब पढ़िएगा। आलिम-ए-दीन आए, फिर अली अकबर के मसाइब पढ़े। नौजवान कहता है शायद आलिम-ए-दीन भूल गए होंगे, गलती हो गई होगी। तीसरा दिन आया, कहा मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ मौला हुसैन के मसाइब पढ़े। उस आलिम-ए-दीन ने तीसरे दिन भी अकबर के मसाइब पढ़े। अकबर के मसाइब बहुत ज्यादा है, कोई एक दिन में बयान नहीं कर सकता अकबर की मुसीबतें क्या क्या थी। जब दोबारा से अली अकबर के मसाइब पढ़े, नौजवान गुस्से में आ गया, कहने लगा क़िबला मैं आपको बार बार कह रहा हूँ हुसैन की मुसीबत पढ़े, हुसैन के मसाइब पढ़े, हुसैन की मुजलिमत पढ़े, आप अकबर को पढ़ते हैं। क्या मैंने हुसैन की मुसीबत पढ़ दी तुझे पता भी नहीं चला? मैं तो तीन दिन से हुसैन की मुसीबत पढ़ रहा हूं, तुझे पता भी नहीं चला? हाँ, जब तू साहिब औलाद बनेगा तब तुझे पता चलेगा। अकबर की मुसीबत अकबर की मुसीबत नहीं, हुसैन की मुसीबत थी। अजीजों, जो साहिब औलाद है इस मुसीबत को महसूस करेंगे, जिनके बच्चे जवान हो चुके हैं, जिनके बच्चे हम कद हो चुके हैं, जो हुक्म देते हैं वो अंजाम देते हैं, अगर बच्चे फरमा बरदार हो तब महसूस करेंगे अकबर के अजीज का नाम है, अकबर के जात का नाम है। कुरान के अंदर हजरत नू और उनके नाफरमान बेटे का जिक्र है। बेटा जवान था, मरने के करीब आया, नाफरमान था, कश्ती नू में सवार नहीं हुआ, डूबने लगा। मैं कुरान की आयत देखकर आपकी खिदमत कर रहा हूं। जब डूब रहा था, बाप ने बेटे को मरता हुआ देखा, बाप ने बेटे को डूबता हुआ देखा। खुदा ने यह तय किया, हाल बैनहुम अल-मौज, कुरान की आयत में पढ़ रहा हूं, बाप और बेटे के दरमियान एक मौज उठा दी ताकि बाप अपने बेटे को तड़पता हुआ ना देखे, अपने बेटे को डूबता हुआ ना देखे। मैं नू से हाथ जोड़कर कहूंगा, ऐ नू, तुम्हारा बेटा जरूर था मगर वो नाफरमान था, तब भी खुदा ने करम किया, मौज को हायल किया, तुमने बेटे को मरते हुए ना देखा। मेरा सवाल सिर्फ इतना है, अकबर से ज्यादा फरमा बरदार बेटा कौन हो सकता? और हुसैन अपने अकबर को तड़पता हुआ कैसे देखे? हाँ, वो जो नौलाज वाले नहीं हैं, अभी शादी की उम्र तक नहीं पहुंचे। मैं एक और मिसाल देता हूँ, जहनों को करीब करता हूँ। एक आदमी था, खुद उसने अपना वाकया बयान किया, कहता है मेरे बेटे को जख्म लग गया, जख्म फट गया था, मैं डॉक्टर के पास गया ताकि जख्म की स्टिचिंग हो जाए, जख्म को दोबारा से सी दिया जाए। डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने कहा आप बाप हैं ना? तो कहा कि हाँ मैं बाप हूँ। कहा फिर आप बाहर जाकर इंतजार करें। कहा क्यों मैं बाहर जाऊँ? कहा अभी इसको सुई लगेगी, अभी स्टिचिंग होगी। कहा मैं बाप हूँ, मैं बर्दाश्त कर सकता हूँ, मेरे सामने आप स्टिचिंग करें।
कहता है कि डॉक्टर ने मेरे सामने सुई उठाई, मेरे बेटे के करीब लेकर आया, अभी जो सुई छुपाई थी जख्म सीने के लिए, सुई का लगना था मेरे पसीने निकलने लगे, मेरे हवास खत्म होने लगे, मैं गश खा के जमीन पर गिरा। जब मुझे जगाया गया, कहा क्या हुआ, कहा नहीं देख सकता अपने बेटे को कि उसे एक खार भी चुभ जाए। मैं कहूंगा ये तो तेरे बेटे का जख्म सीने के लिए था, तेरे बेटे को सेहत देने के लिए था, लेकिन अकबर को कोई खार नहीं लगा। हुसैन की नजरों के सामने बरछी का फल। वो बाप कैसे जिंदा रहे जिसकी नजरों के सामने अकबर मारा गया हो। अजादारों, अकबर की मुसीबत बहुत बड़ी है। अकबर उस जात का नाम है, नाम अली था, दिखते मोहम्मद थे, दिखते मोहम्मद थे। हुमैर इब्ने मुस्लिम ने लिखा है, कहा कि जब अली अकबर बीबियों के खेमे में आए, इजाजत तलब करके जाना चाहते थे, न जाने बीबियों को क्या हुआ, कोई अली अकबर के कदमों में आ जाता था, कोई अकबर के सीने पर आता, कोई अली अकबर के सर को पकड़ता, कोई अली अकबर को चूमता, कहते जाते थे एर हम गुरबतना, अकबर हमारी गुरबत पर, हमें तना छोड़कर ना जाओ। महसूस कीजिएगा जुमले को, अली अकबर किसी मामूली इंसान का नाम नहीं है। आज भी जब हम सलाम पढ़ते हैं ना, अस्सलाम अलल हुसैन वाला अली इब्न अल हुसैन वाला औलाद अल हुसैन वाला असहाब अल हुसैन, मैं आपकी खिदमत में किताबें देखकर पेश कर रहा हूं। फाजिल माजन दरानी ने भी लिखा, शरह आशूरा लिखने वालों ने लिखा, कहा इस जुमले के अंदर अली इब्न अल हुसैन से मुराद अली अकबर है। अली अकबर पर सलाम। छठे इमाम सलाम करते हैं तो नाम लेकर करते हैं। ज़ियारत नाहिया आज पढ़िएगा, ज़ियारत नाहिया में देखिएगा, सारे शहदाए करबला पर इमाम ज़माना ने सलाम किया है, लेकिन नाम किसी का नहीं लिया। अगर किसी का नाम लेकर सलाम किया तो वो सिर्फ अली अकबर थे। ये कहकर सलाम किया, अस्सलामु अला अलीयिल कबीर, ए अकबर तुम पर जमाने के इमाम सलाम पहुंचाते। अजरकुम अल्लाह, दिलों को आमादा कीजिएगा। अभी मैंने मसाइब नहीं पढ़े, पहले समझे तो सही अकबर किस जात का नाम है, फिर मुसीबत समझ में आएगी। हाकिम शाम का जमाना था, हाकिम शाम ने अपने दरबारियों से पूछा, तुम्हें मालूम है कि खिलाफत का सबसे ज्यादा हकदार कौन है? सबने कहा हुजूरे वाला आप हैं, जनाबे वाला आप हैं। कहा नहीं, ये चापलूसी का वक्त नहीं है, तुम्हें मैं सच बताता हूँ खिलाफत के जमाने में हकदार कौन है। कहा फिर बताइए कौन है। खुद हाकिम शाम कहने लगा, खिलाफत का सबसे ज्यादा हकदार हुसैन का अकबर, हुसैन का अली अकबर खिलाफत का सबसे ज्यादा हकदार है। और फिर खुद इस बात का इतराफ करता है, जिसका बाप ऐसा हो, जिसका खानदान ऐसा हो, जिसकी माँ ऐसी हो, जिसका नाना ऐसा हो, वो शुजा भी हो, वो सखी भी हो, वो सही हसब व नसब का भी मालिक हो, उसको जेब देता है कि खिलाफत उसको मिले। आज़ादारों, अली अकबर से बड़ा ना कोई शुजा मिलता है, ना कोई सखी मिलता है। अली अकबर अपने घर में एक चिराग लगाया करते थे ताकि कोई भूखा मुसाफिर आए, उस चिराग को देखे, कहे लगता है कि दावत हो रही है, मैं भी चला जाता हूं, मुझे भी कुछ खाना मिल जाएगा। मुसाफिरों के लिए चिराग जलाया करते थे ताकि कोई परदेसी आए तो उसको खाना मिल जाए, कोई भूखा आए तो उसको खाना मिल जाए। लेकिन आज वक्त वो है कि अकबर खुद परदेसी हो गए, अकबर खुद प्यासे हो गए, अकबर खुद भूखे हो गए। आज अजीब आफत है अली अकबर पर। बस अजादारों, वो अकबर जिससे बड़ा कोई शुजा नहीं, जिससे बड़ा कोई सखी नहीं, जिससे बड़ा कोई बड़ा कारनामा पेश करने वाला नहीं, अब वो मैदान की तरफ आगे बढ़ा। लिखने वालों ने लिखा, जहां अकबर आगे बढ़ते थे वही बाप भी पीछे पीछे आता था। अकबर मुझे आवाज देते रहना, मुझे कुछ दिखाई नहीं। अज़रकुम अल्लाह, अगर आंसू ना आए, आवाजें बुलंद ना हो, मेरा तो दिल कहता है हुसैन से माफी मांगे।
आका कुछ आंसू ने आए फरमाइए, आज अकबर की मुसीबत सुन रहे हैं, कहीं आपके सामने शर्मिंदा ना हो। बस अकबर को रवाना किया, हाथों को बुलंद किया, अल्लाहुम्मा शहद अला हाउलाइल कौम फकत बरदा इलैहिम गुलामुन अशबहुन नास खल्कन व खल्कन व मंतकन बिरसूलिक व कुन्ना इज अश्तकना इला हबीबिक नजरना इलै खय खुदा अब तू गवाह रहना, मैं उसको भेज रहा हूँ जो सूरत में और सीरत में, किरदार में और गुफ्तार में तेरे हबीब का शबी है। और जब हमें तलब होती थी कि तेरे हबीब की ज्यारत करें तो हम अकबर की ज्यारत किया करते थे। अज़ादारों ये जुमले कौन कह रहा है? ये जुमले वो कह रहा है जो खुद रसूल का नवासा है, वो कह रहा है जो खुद शबी है रसूल है, कि हम जब रसूल की ज्यारत करने का शौक रखते थे अकबर की ज्यारत किया करते थे। ऐ अकबर तुम्हें खुदा हाफिज, तुम मख्तल की तरफ जा रहे हो खुदा हाफिज, सकीना ने कहा खुदा हाफिज, मामे लैला ने कहा खुदा हाफिज, ज़ैनब कुबरा ने कहा खुदा हाफिज। अकबर ने एड़ लगाई, बेहतरीन जिहाद किया। मंजिल मुख्तसर करूं, दो हमले किए, एक हमले में 120 जालिमों को वासले जहन्नम किया, दूसरे हमले में 80 जालिमों को वासले जहन्नम किया। दरमियान में एक मरतबा पलटे अपने बाबा की खिदमत में आए, बाबा अभी मैं जिंदा हूँ, बाबा जख्मों से चूर हूँ मगर जिंदा हूँ, बाबा अगर थोड़ा सा पानी मिल जाता। मैं कहूंगा क्या अकबर को नहीं मालूम कि पानी नहीं है? फिर सवाल क्यों किया? शायद हमें और आपको दुनिया वालों को बताना चाहते थे, बाप को अपने जवान से ज्यादा कोई अजीज नहीं होता। मैंने ये सवाल करके इत्माम हुज्जत कर दी, अगर मेरे बाबा के पास पानी होता वो जरूर मुझे पिलाते। आज़ादारों, हुसैन के पास पानी नहीं था, हुसैन प्यासे थे। अपनी अंगुशरे मुबारक का अकबर अपने दहन में रखो, अली अकबर ने अपने दहन में रखा तब भी सुकून आया। का अकबर अपने चेहरे को मेरे चेहरे के करीब करो, अपनी जबान अकबर की जबान को दी, अकबर ने जबान दूर की, का बाबा आपका दहन तो मुझसे ज्यादा खुश। मेरे मौला ने फरमाया बेटा जा, थोड़ी देर की बात है, फिर रसूल खुदा तुझे सैराब करेंगे, फिर तेरे हाथ में जहां में कौसर आएगा। अकबर ने लगाए, अली शेर खुदा की जंग याद आ गई। शेख जाफर शूस्तरी ये कहते हैं, अकबर में शुजात वैसी थी जैसी हैदर कर्रार में थी, 200 जालिमों को वासले जहन्नम कर दिया, लेकिन मुर्रा बिन मुनक़िज़ मलऊन ने यह तय किया, मैं हुसैन को उसके बेटे के गम में रुलाऊंगा। एक मरतबा नेजा उठाया, मैं रिवायत देकर आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूं, नेजा जो उठाया पुश्ते अकबर में मारा। मुझे नहीं मालूम जो नेजा पुश्त से लगा था वो सीने तक कैसे दूसरी रिवायत का जुमला, ये एक और हमला हुआ, आका की गर्दन पर तीर लगा जैसे शहजादे की गर्दन पर लगा था। एक और शकी आगे बढ़ा, उसने तलवार का वार किया, लेकिन अकबर जमीन कर्बला पर नहीं गिरते, जानते हैं अगर खुद गिरेंगे मेरा बाबा गिर जाएगा। घोड़ों की बाहों में हाथ डाल दिए, हाथ का डालना था, घोड़े की आंखें छुप गई, घोड़े को समझ ना आया कहां जाना है, वो फौज अश्किया में ले गया। अकबर की किस्मत थी, जिसके हाथ में तलवार थी तलवार मारी, इसके बाद नेजा था नेजा मारा, जिसके बाद लाठी थी लाठी मारी, इसके बाद पत्थर था पत्थर मारा। हैदर करार का बदला अली अकबर से लिया गया। रिवायत का जुमला यह है, फकतलूहु बिसुयूफिहिम इरबन इरबा, अकबर टुकड़े टुकड़े होकर जमीन पर। अब भी अपने बाबा को मदद के लिए ना पुकारा, आवाज दी दूर से, अलैका मिन्नी सलाम, बाबा ये तेरे जवान का आखिरी सलाम है, मैं ज़हमत नहीं दूंगा, लेकिन एक और बात बताता जाओ, बाबा नाना तशरीफ ले आए, मेरे लिए जामे कौसर ले आए, मुझे सैराब करने के लिए आ गए और फरमा रहे हैं मेरे हुसैन को बोलो मेरे पास आ जाए, मैं उसकी प्यार
हुसैन लाश अकबर पर पहुंचे, लाश को उठाना चाह, जमीन पर रखा। बहन जो दरे खैमा पर सारा मंजर देख रही थी, वो जो अपने ओनो मोहम्मद के लिए भी ना निकली थी, हुसैन की अकबर के लिए बाहर आई। भैया तुझसे ये लाश ना उठेगी, मैं तुझ मिलकर उठाएंगे। अपनी बहन को जो आता हुआ देखा, फरमान लगे, या उख्ता इरजी इलल फुस्तात, बहन खेमे में वापस लौट जाओ, कुछ बच्चों को भेजो। बच्चे आए, भाई भाई कहकर लाश अकबर को उठाया। मैं कहूंगा आका, आज आपने बहन को लौटा दिया, फिर यही बहन होगी जिसकी चादर छीनी जाएगी, जिसको कुवर शाम के बाजारों में फिराया जाएगा। उस वक्त तेरी क्या कह, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़म बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिह। पालने वाले, तुझे जवानी हज़रत अली अकबर का वास्ता, हम सब में जज्बे हज़रत अली अकबर पैदा फरमा, हमारे नौजवानों के अंदर शहादत का जज्बा बेदार फरमा, अपने इमाम की इताअत का जज्बा बेदार फरमा। शहज़ादे अली अकबर का वास्ता है, बे औलाद मोमिनीन को औलाद सालिहा नसीब फरमा, अपनी औलाद को बेहतरीन तरबियत देने की तौफीक अता फरमा। शहज़ादे अली अकबर का वास्ता है, हम सब का नाम ज़ायरीन करबला में भी इजाद फरमा। हज़रत अली अकबर अलैहि सलाम का वास्ता है, जो जो परेशानी रखते हैं, बिलखसूस औलाद की, रिस्क की, मकान की परेशानी रखते हैं, परवरदगार तमाम परेशानियों से निजात अता फरमा। गमे हुसैन के अलावा कोई गम न देना, गमे हुसैन को बेहतरीन अंदाज में बांटने की तौफीक अता फरमा। नशर विलायत अमीर मोमिनीन करने की तौफीक अता फरमा। इस मोहब्बत, इस जज्बे को अपनी औलाद में मुंतकिल करने की तौफीक अता फरमा। और हज़रत अली अकबर का वास्ता, ज़माने के इमाम के ज़हूर में तअजील फरमा, हमें उनके आवान अंसार आशिकीन मुहिब्बीन में शुमार फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।